हाय फ्रेंड्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है राज आर्ट्स पे। तो आज मैं अनबॉक्स करूँगा कैमलाइन का सॉफ्ट पेस्टल कलर 20 शेड वाला। तो ये मुंबई से आया है, आप एड्रेस देख सकते हैं। इसका MRP ओनली 190 है, पर आपको ये 180 और 175 पे मार्केट में मिल जाएगी। आर्टिस्ट सॉफ्ट पेस्टल कलर। तो यह 20 शेड वाला है और 36 शेड वाला का प्राइस अराउंड 300 के आसपास है। ये 20 शेड आप देख सकते हैं, काफ़ी ब्राइट कलर है इसमें। तो चलिए अब इसे खोलते हैं और देखते हैं कलर कितना स्मूथ है, कैसा होता है। ये प्लास्टिक रैपर दिया हुआ है। ये खुल गया है। प्लास्टिक को साइड में रखते हैं। अब इसे ओपन करके देखते हैं कैसा कलर है। यहाँ पर एक थर्माकोल का रैपर है, इसे कलर प्रोटेक्टर है। इसे अभी साइड में रखते हैं। वाओ, कलर तो काफ़ी ब्राइट है गाइस। देखिए काफ़ी स्मूथ कलर है, देख के तो लग रहा है। तो यहाँ पर है कुल 20 शेड्स है, ब्लैक और वाइट को लेके। एक कलर निकलते हैं। काफ़ी स्मूथ सरफेस है इसका और काफ़ी ये हल्का है। इसे काफ़ी बारीकी से यूज़ करना पड़ेगा या तो ये टूट सकता है। ये पूरा पाउडर फॉर्म में है। चलिए तब इसे मिक्स करके देखते हैं कैसा मिक्स होता है। मैं रेड और येलो को मिक्स करके देखता हूँ। उंगली से मैं ब्लेंड करूँगा अभी। तो देखिए स्किन टेक्सचर आ चुका है और कलर भी टूट चुका है। तो काफ़ी स्मूथली ब्लेंड हो जा रही है इस पेपर पे। तो दूसरा कलर को मैं अप्लाई करके देखता हूँ कि उंगली से ही इस कलर को ब्लेंड करना पड़ेगा, इसमें ब्लेंडिंग स्टब आप यूज़ नहीं कर सकते। तो अभी मैं एक नॉर्मल सा एक लेडी का ड्राइंग बना रहा हूँ साइड फेस पे। देखता हूँ कैसे ड्रॉ हो पाता है। तो इसमें आपको 4 स्किन टेक्सचर कलर अवेलेबल हो जाएगा आपको। फिर स्किन टेक्सचर देख सकते हैं, आया स्किन टेक्सचर। और ब्लेंड इस पे काफ़ी स्मूथ हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ। ये ड्रॉ करके इसके ऊपर फिक्सेटिव स्प्रे करना होगा। और
आईज और डार्क प्लेसेस के लिए मैं चारकोल पेंसिल यूज कर रहा हूँ। से अब काफ़ी रियलिस्टिक लुक आया है। तो ये कलर मुझे बहुत अच्छा लगा। आने वाली वीडियो में आपको इस कलर से और पोर्ट्रेट देखने को मिलेगा। बैकग्राउंड का ब्लू कलर करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए राजर्स को। और आप अगली वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं वो कमेंट कीजिए। सो बाय बाय।